तो आज हमारी मुर्गी हो गई है 65 दिन की और हमारे पास है अंडे वाली मुर्गी और ये मुर्गी है 6,500। तो आज हम सबसे पहले सुबह काम करेंगे, दाना डालेंगे। अभी देख सकते हैं दाना डाल रहा हूँ। दाना डालने के बाद डब्बे धोएंगे और ये बोरी हमारी है 50 किलो का कट्टा है ये। तो अभी देखो मैं दाना डाल रहा हूँ।